हाय गाइस, नमस्ते। आज हमारी वेट लॉस जर्नी का डे 64 और मेरे दिन की शुरुआत हुई किशमिश वाटर से। ये हमारे बॉडी के लिए, ब्लड के लिए बहुत अच्छा होता है। वेदर अच्छा है यहाँ का, गर्मी और बारिश दोनों हो रही है, उसकी वजह से सबको कोल्ड हो रहा है। मैंने हॉट वाटर स्टार्ट कर दिया पीना। लंच में मैंने खिचड़ी ली। मैं 2-3 दिन से खिचड़ी ही ले रही हूँ क्योंकि मुझे और मेरे बेबी को दोनों को कोल्ड हुआ है। लीची खाई, कुछ खाने का मन तो नहीं हो रहा था लेकिन 1-2 खाई मैंने, वीकनेस आ जाएगी नहीं तो। डिनर में मैंने पराठा लिया और लेने के बाद मुझे वॉमिट भी हो गई क्योंकि गर्मी की वजह से, इसलिए मुझे वीकनेस आ रही थी तो मैंने लेमन वाटर लिया। वॉक पे गई थोड़ा कि माइंड सेट हो जाए। फीवर जैसा भी अंदर से लग रहा था और मेरा डे डे मैंने इस तरह इन किया। बाय गाइस, फॉलो फॉर